ओए ये कैसी ट्रेन है? मेरे को तो लग रहा है ये ट्रेन की क्रेन है। ओ भाई साहब, पहिया ही नहीं है इसमें तो। मेरे को लग रहा है इसके अंदर कोई बटन दबाना पड़ता है जिससे इसका पहिया बाहर आता है। एक काम करता हूँ, अंदर जाके वो बटन दबाता हूँ। ओए इस ट्रेन के ऊपर क्यों चढ़ रहा है? रुक साले, तेरे को तो मैं बताता हूँ। साले नीचे उतर। अरे सर क्या हो गया? तेरे को नहीं पता क्या हो गया? जब इस ट्रेन में चढ़ना अलाउड नहीं है तो क्यों चढ़ रहा है? अब तो तेरे पे केस होएगा। क्या काम करता है तू? सर कुछ नहीं, मैं तो यूट्यूब पे वीडियोस बनाता हूँ। हैं? तू यूट्यूबर है? लेकिन मैं कैसे मान लूं? मेरे को प्रूफ चाहिए। आओ सर आपको प्रूफ देता हूँ, देखो। हेलो वो यार, तेरी तो तगड़ी फैन फॉलोइंग है। वैसे कितने सब्सक्राइबर हैं तेरे? अरे सर 30 मिलियन होने वाले हैं, बस थोड़े से ही रहते हैं। आप इनको बोल दो मेरा चैनल सब्सक्राइब कर ले। तो गाइस जल्दी से नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दबा के इसके 30 मिलियन कंप्लीट करवा दो।